हाँ जी, तो अज दी अपनी मैडिसिन का नाम है वा कोल्ड सिरप, कोल्ड सीटेज प्लस। मतलब कि ये आ बच्चों वास्ते सिर्फ, जोड़ा कि हुण तुहानूं पता मौसम बहुत खराब चलदा पिया, खंघ जुकाम बुखार ओहदे वास्ते आ देखो 60 ml आ। पैरासिटामोल बुखार वास्ते आ गया, फेनोपेनाफ्रीन एंड सिट्राजीन हाइड्रोक्लोराइड सस्पेंशन। सस्पेंशन मतलब कि बच्चों वास्ते है, ठीक है। वधिया रिजल्ट आ, खंघ जुकाम बुखार वास्ते बच्चे नूं दे सकदे जे। 60 ml आ, मेड इन इंडिया, 50 रुपए का सिर्फ आ, ठीक है जी। वीडियो वधिया लगे चैनल सबसक्राइब कर लियो। ये वीडियो खत्म नहीं हुई, ठीक है। तुहानूं आपां इहदे विच्चों भी सिर्फ दिखा दईए किस तरह का निकलदा है। आ देख लो सिर्फ। पैरासिटामोल 250 ml, शायद तुहानूं 1 मिनट क्लीयर नहीं दिख रहा होएगा, 1 मिनट मैं तुहानूं फोकस करना। हाँ देखो, हुण देख रहे हैं ना। पैरासिटामोल 250 mg, सिट्राजीन 2 mg, फेनोफिलामीन 5 mg, ठीक है। ये बच्चे वास्ते दे सकदे जे, मतलब कि 10-12 साल तक, 15 साल तक भी दे सकदे जे, कोई चक्कर नहीं एडा। हाँ जी, तो वीडियो जरूर चैनल नूं सबसक्राइब करके जाइयो, वीडियो लाइक करके जाइयो, तो गां शेयर करियो, तां करके भी होर भी अपने अग्गें लोकां दी मदद हो सके, ठीक है। इनू वध तो वध शेयर करो वीडियो नूं, ते चैनल जरूर सबसक्राइब करके जाए।